أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. سابق آیتوں سے اس آیت کا بھی معنی اور مطلب جڑا ہوا ہے. سابقہ اس سے متصل گزری ہوئی دو آیتوں میں ذکر تھا جب دین اسلام سے متعلق کوئی بھی سرگرمی ہو, اسلام پر باقی رہنے کے لیے, اسلام کو باقی رکھنے کے لیے, اسلام کے نام سے, اللہ کے حکم سے, اللہ کے حکم کی اتباع فرما برداری میں, جس میں آپ کو مال کا حصہ لگانا پڑے گا, اپنی جان کا بھی آخری شکل و صورت جان لگانی پڑے گی, اس وقت پر ٹالم ٹول مت کرو. دنیا دنیا کے رشتے ناطے مقاصد کاروبار معاملات حالات اور دنیا میں جس زمانے میں گزر رہے ہو, زمانے کی تبدیلی, موسم سرما گرما, ان تمام چیزوں کی اہمیت نہیں. جب اللہ تعالیٰ کا حکم اس سلسلے میں تمہیں کچھ کرنے کا, اسلام کے اعتبار سے کرنے کا جب حکم ہو گیا تو تم فوراً آگے بڑھو, بلکہ تیزی دکھلاؤ. یہ ذکر کر کے بتا دیا گیا. اس کے مقابلے میں جو چیزیں تمہارے سامنے غور و فکر والی بن رہی ہیں وہ سب دنیا سے متعلق ہیں. دنیا کی زندگی چند روزہ ہے, آخرت کے مقابلے میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. آخرت کے مقابلے میں بالکل معمولی سی ہے. تو معمولی سی چیز کی ترجیح میں غیر معمولی جو چیز ملنے والی ہے, جس کا اندازہ بندہ کر بھی نہیں سکتا, سب سے زیادہ راضی اور خوش ہوگا ہمیشہ والی زندگی کے لیے, وہ بہت زیادہ ہے. دوسری بات یہ بھی بتا دی گئی تھی, ایسے حالات میں اگر تم نہیں نکلو گے تو پھر اس دنیا کے اندر بھی اللہ تعالیٰ تمہیں سخت دردناک قسم کے تکالیف مصیبتیں عذابات میں مبتلا کرے گا. آخرت میں تو پھر اللہ تعالیٰ کے حساب و کتاب سے اور اس سے بڑے عذاب میں مبتلا ہو جاؤ گے. ایسا کرنا تمہارے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ, جو اسلام مسلمانی کے پورے تقاضوں کی تکمیل میں نہیں اتریں گے تو ان کو بھی سزا دینا اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے. اسی سلسلے کو آگے بڑھتے ہوئے آج کی اس آیت میں دری دیر کے لیے, یا اگر تم نکل کر مدد نہیں کرو گے اس کی, یہ آیتیں جب نازل ہوئی تھیں اس وقت خطاب تھا, ترجمہ وہی نکلے گا, تفسیر وہی ملے گی, یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, آپ کی اتباع, دین کی اتباع, آپ کی فرما برداری, اللہ کی فرما برداری, آپ کے طریقے پر باقی رہنا, اسلامیت کے اوپر باقی رہنا, اسی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے جانب سے اس دنیا میں بھی اعزاز و اکرام, آخرت میں بھی ہمیشہ کے لیے اعزاز و اکرام والا مقام عطا فرمائیں گے. اگر تم ان کی مدد نہیں کرو گے, اب اس حکم کو قیامت تک کے لیے باقی رکھا. دین کے ہر معاملے کو ذمہ دار کے ساتھ جوڑ دیا, یہاں تک تاکید کر دی گئی. کوئی بھی معاملہ ہو, جب تم دونوں ہو, یہ تو دین کا سفر ہے, دین سے ہٹ کر بھی تو اس میں سے ایک کو امیر بنا لیا کرو. جب اختلاف رائے ہو تو جو امیر ہوگا, جس کو بڑا بنا لیا گیا,
चाहे फैसला सही हो या गलत, तुम्हारी अकल के लिहाज से। जब तुम बनाओगे तो सलाह को देखकर ही बनाओगे, उसकी इत्तेबा करना पड़ेगा। तो लिहाजा तुम इस दीन वाले मामले में अगर इसकी तुम मदद नहीं करोगे, कोई बात नहीं, सब हाथ उठा लेंगे दीन इस्लाम से मुतालक। वक़्त नसर अल्लाह, अल्लाह ताला तो मदद कर चुके हैं। ऐसे हालात जब हुए थे तो अल्लाह ताला कर चुके हैं। अस्हाबे फील का वाक़या भी उसी कस्म की कड़ी है। जब उस वक़्त के इंसान खाने काबा के मुतवल्ली खादिमीन ये कहकर पीछे हट गए, बड़ी अजीम ताकत आ गई, खुल्लम खुल्ला ऐलान कर रही है वहाँ के रहने वाले बाशिंदों से हमें किसी कस्म की कोई मुखालिफत नहीं, सिर्फ हम इस खाने काबा को गिराकर दुनिया से इसका वजूद ख़त्म करना चाहते हैं, जबकि इंसानों ने कह दिया वो अल्लाह ताला का घर है, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी जो करना है वो अल्लाह ताला कर लेगा, ये माल और दौलत ये हमारी अपनी मिल्कियत है, हमारी अपनी मिल्कियत पर जो तुम कब्ज़ा जमाए हो वो हमारे हवाले कर दो, अब उस सिलसिले में तुम जो करना है कर लो। एक वक्त आया था ऐसा, सूरह असहाबुल फील वही है। उस वक्त क्या किया अल्लाह ताला, किसी इंसान को दरमियान में रखे नहीं, दुनिया के हर मामले को अल्लाह ताला सबब के साथ जोड़ के रखे हैं। सबब के पीछे आपकी ज़ात है, आपकी कुदरत है, आपका इरादा है, आपकी मशीयत है। उस वक्त अल्लाह ताला ने गैबी मदद फरमाई, अबाबील को भेजा। आज की आयत में इस वाक़े का हवाला दिए, चलो पीछे पलटो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, मक्की ज़िंदगी का आखिरी दिन, आखिरी मरहले के ऊपर, जिनमें ताकत थी हिजरत करना फ़र्ज भी था, सब मदीने को निकल चुके थे, चंद एक मुसलमान थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अब ज़माने के लिहाज से जितने हथकंडे थे अख्तियार करते हुए पूरी ताकतों को जमा कर लिया, उनके लिहाज से उस ममलकत में जो थे हर कबीले का कायद और सरदार, वो तमाम के तमाम जमा होकर, ताकि इस कार्रवाई के बाद हमारे लिए कोई वबाले जान बनने ना पाए, हमसे इंतकाम लेने की किसी में जरूरत ना रहो। कौम की हर जमात, हर पार्टी का नुमाइंदा शरीक हो गया। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान का इहाता कर लिया। ज़ाहिरी अस्बाब से तो बात पक्की थी, खताई थी, आज असल दीन इस्लाम कुछ जो ज़िम्मेदार बना कर ठहराया गया है उसी का खात्मा कर दे तो सबका सब हो जाएगा। बात उसको जहन नशीन करवाते हैं अल्लाह ताला इस आयत में, और क़यामत तक के लिए वादा है, कुरान को बाकी रखना, वादा खुदाबंदी है। या आखिरी शक्ल है, ऐसा करते हैं अल्लाह ताला। कुरान ने कई जगह ज़िक्र किया, लेकिन अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, वलाकिन अल्लाहु लियबलुवा बाज़कुम अला बाज़, अल्लाह ताला तुमको ईमानी इब्तला में मुब्तला करना चाहते हैं, तुमको एजाज़ से बख्श नवाजना चाहते हैं, तुम्हारा नाम इस दुनिया में बाकी रखना चाहते हैं, तुम्हारा वजूद बायस खैर बरकत, तुम्हारे नाम का तस्किरा तुम्हारे इस दुनिया से जाने के बाद भी बायस सआदत खुश नसीबी आने वाली नस्लों के लिए, और आखिरत में इसकी बुनियाद पर सबसे बड़ा अजर सवाब इनामात खुदाबंदी के मुस्ताहक तुम्हें करार पाओगे। ये अल्लाह ताला की हिकमत है। लिहाजा तुम आगे पीछे हटे बगैर हुक्म की तामील में आगे बढ़ो। तो तर्जुमा ये है, यानी हिजरत का वाक़े को ज़िक्र करके, अगर तुम मदद नहीं करोगे तो अल्लाह ताला तो मदद कर चुके हैं।
कब वो वक़्त याद करो जिस वक्त निकाल दिया था सारे काफिरों ने मिलकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने वतन से बेवतन किया। पूरे वाक़े की तफसील सुनाना नहीं है, इस आयत शरीफ में आता है, सीरत का एक बड़ा हिस्सा आता है, उस हिस्से से जितनी वाकफियत रहेंगी आयत शरीफा का माना मतलब मफहूम उतनी गहराई के साथ दिमाग में बैठेगा। दूसरी बात याद रखें, कुरान की सबसे पहली आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से लेकर मिनल जिन्नति वन्नास तक पूरा का पूरा कुरान सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, दीन इस्लाम की शनाख्त और पहचान है, अल्लाह की मारिफत है, कोई एक चीज़ भी अलग नहीं है, कोई डायरेक्ट बनती है तो कोई इनडायरेक्ट होती है। तो लिहाजा हर आयत शरीफा का तहत एक बड़ा पस मंजर है, उसको समझ के फिर इसको समझना है। तो जब आप गारे हिरा में जाकर 3 दिन तक ठहरे थे, सारी ममलकत उस वक़्त की आपकी गिरफ्तारी पर सबसे बड़े इनाम का ऐलान भी हुआ था, दुनिया के दिल दादा दुनिया पर फरेफ्ता होने वाले इस तमन्ना में थे कि ये कार्रवाई मेरे हाथ से अंजाम हो, सबसे बड़ा इनाम का मैं मुस्ताक करार पाऊँ। पूरी कोशिश की, नतीजे में सही ठिकाने तक पहुंचे, गारे हिरा तक भी। गार में बैठे हुए हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखकर फरमाया, गार का मुंह इतना छोटा था कि ऐसा लेट कर अपने आप को अंदर ढकेलना पड़ता था, अंदर जा सकता था आदमी। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले दाखिल हुए, कहाँ का सुराख थे सारे के सारे सुराख बंद किए, एक बाकी रह गया तो अपनी एड़ी लगाए, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदर बुलाए। ये लोग वहाँ तक भी पहुँचे, उसके माहिरीन थे खोज करने के, कदमों के नशानों को देखते हुए पहाड़ तक। जब पहाड़ पत्थर वाला इलाका आ गया, नशानात नज़र नहीं आए, उसके करीब में नशानात अब तक 4 पाँव के नज़र आ रहे थे, अब 2 नज़र आने लगे, तो ये भी कह दिया उन्होंने अपनी तहकीक से, अब ये 2 कदम के जो नशानात हैं अबू बकर के हैं, अब मोहम्मद अलैहिस्सलाम के नशानात अब नहीं दिख रहे हैं। इसका मतलब साफ है कि अबू बकर ने इनको अपने पर उठा कर लेकर गए हैं। अब रहना तो सिर्फ इसी पहाड़ के आसपास में, इसी में रहना है, इसके सिवा कहीं नशान नहीं मिलता, इससे आगे बढ़ने का सबूत भी नहीं मिलता। फैसले सही थे, मंजिल सही पहुँचे थे, कुदरत ने कैसे कैसे मदद की, वो पूरा वाकया उसी सिलसिले में है। आखिरी शक्ल जब इस तक करीब तक पहुँच भी गए थे, तो आपने फरमाया था अबू बकर सिद्दीक ने कि अब ज़रा गौर से देखें ये लोग तो हम दिखाई देंगे। इत्मीनान के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इसमें तवक्कुल अल्लाह का कमाल था। कुरान जगह जगह मोमिन को अल्लाह ताला पर तवक्कुल का हुक्म देते हैं, तवक्कुल के कमाल वाली मंजिल तक जो पहुंचते हैं तरीक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इत्तेबा फरमाबरदारी के ज़रिए से, कुरान ने जो तरीक़े बताए वही अहलुल्लाह हैं। लिबास हयत सब बात की चीज़ें हैं, अब रस्म व रिवाज वाली कैफियत ज़्यादा दिखने लग गई और वो नताइज रूहानियत के ना दिखने के बराबर हो गए, तो बायस फितना बायस हैरत वाली चीज़ें हैं, लेकिन वो एक हकीकत है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसको अल्लाह ने फरमाया, इस हुमा फिलगारी, उन दोनों में से जिसने कहा कि जब वो दोनों गौर में थे तो फरमाए
अपने साथ रहने वाले यानी अबू बकर सिद्दीक से ला तहज़न इन्नल्लाह माना, घबराने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं, रंजीदा भी मत हो, फिक्रमंद भी मत हो, अल्लाह ताला हमारे साथ। तवक्कुल क्या था? अल्लाह का हुक्म था, निकलना है, मदीना पहुंचना है, तो निकाला था अल्लाह ताला, हुक्म दिया था अल्लाह ताला, हुक्म की तामील में अल्लाह के फैसले पर। दुनिया के असबाब वगैरह इतने तंग थे, दुश्वार खुन थे, दुनियावी तकाज़ों के लिहाज से सहूलत बख्शने वाले असबाब नहीं थे, ज़ाहरी ताकत ना हथियार की ना इंसानी अफराद फौजी ताकत के एतबार से ऐसे भी असबाब नहीं थे, सिर्फ हुक्म था खालिक कायनात का। उस हुक्म की तामील में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे, जब इस कैफियत में भी आ गए इत्मीनान से फरमाया कि घबराना नहीं, अल्लाह ताला साथ हैं, अल्लाह ताला मदद फरमाएंगे, अल्लाह ने मदद फरमाई। फ़ानज़लल्लाहु सकीनतहु, दिल से हैबत भी हटा दी, सुकून इत्मीनान वाली कैफियत दोनों में भी पैदा फरमा दी। एक बड़ी तादाद दुश्मनों की खून के प्यासे बनकर पूरी तवज्जो उधर मबजूल कर कर उसी के इर्द गिर्द फिर रहे हैं, गार के मुंह के ऊपर ही ठहरे हुए भी हैं। जरी देर के लिए जो हैबत वाली कैफियत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के ऊपर पैदा हुई थी वो जिक्र किए, तो अल्लाह ने फरमाया कि अब इत्मीनान सुकून पैदा फरमा दिया, वाई यादव फिर उनकी मदद भी फरमाई, एक ऐसा लश्कर जिसको या इंसानों तुम देख नहीं सकते थे। अल्लाह की मदद ऐसी होती, दिखाई नहीं देती, यकीन रखने पर अल्लाह ताला मदद करते हैं। वो मदद के लिए जो फौज है वो नहीं दिखने वाली है, नूरानी मखलूक है, लतीफ़ कैफियत वाली, लतीफ़ में लतीफ़, लतीफ़ में लतीफ़, लतीफ़ में लतीफ़, जिन्ना भी एक लतीफ़ चीज़ है, ये रोशनी भी लतीफ़ है, हवा भी लतीफ़ है, उसमें दर्जा बंदी होते हुए फिर अजन्ना से बड़ी लताफत वाले फरिश्ते, फिर सारी लताफतों की लताफत के हामिल ज़ात अल्लाह ताला की, इसलिए अल्लाह के नामों में से लतीफ़ वो भी माना था, लतीफ़ के इंतहाई मेहरबान शफ़क़त वाले के भी माना था लतीफ़ के, जैसे लुत्फ़ व करम उर्दू में भी इस्तेमाल है। तो अल्लाह ताला ने ऐसी फौज उनके लिए भेजी कि जिसको तुम देख भी नहीं सकते थे, फिर नतीजा क्या निकला? जाला अल्लाह ताला ने अपने फैसले को, अपने हुक्म को, यहाँ कलीमे का लफ्ज़ है, अरबी में कलीमे का लफ्ज़ बड़ा वसी गहरा, बल्कि हर चीज़ के ऊपर इतलाक़ होता है, इन काफिरों के कलीमे को यानी इनकी तदबीर को, इनकी चालों को, इनके तरीक़ेकार को, इनके सोच और फिक्र को सुफला कर दिया, यानी इंतहाई जलील खसीस निचले दर्जे की कर दिया, जबकि उनकी सोच और फिक्र के लिहाज से इससे बड़ी तदबीर तो कुछ भी थी ही नहीं। और अल्लाह ताला का फैसला, अल्लाह की हिकमत, अल्लाह की तदबीर जो कुछ किया, हिया अल उलिया, आला उलिया दोनों एक ही माना है, सिर्फ मुज़क्कर मुअन्नस का फ़र्क है, सबसे बुलंद उबरतर कर दिया। फिर इस्लाम के मजबूत, इस्लाम के ख़दम मजबूत जमा दिए मदीने तैयबा में। तो जब अल्लाह मदद करते हैं तो अल्लाह ताला अजीज़ हैं, कोई ताकत आपको आजिज़ नहीं कर सकती, गलबा गालिब अल्लाह ताला, इतनी आजमाइश के बाद फिर कामयाबी देना, ये आयन हिकमत है अज़ीज़ुल हकीम। तुम्हारे असल ईमान की आजमाइश भी हो गई, फिर अल्लाह ताला के हुक्म को जारी उसारी रखना,
जब ये अकीदा पुख्ता रखो तो जब ऐसी सूरत हो तो क्या करो, इन फिरू खिफाफों से खाल, हल्के फुलके फुर्तीले बनकर जोश और खरोश के साथ निकल पड़ो, जरी देर के लिए कैफियत पैदा ना हो, से खाला नहीं, इतबा तो करना छे, मंजिल सख्त है, मशक्क़त है, लेकिन हुक्म है, ईमान पर है, ईमान को साबित कदम रखना है, मुजाहिरा करके सबूत पेश करना है, रब्बुल इज़्ज़त का यही हुक्म है, इसको मतलब से खाला सखील से। लिहाजा खूब जद्दोजहद करो, जिहाद करो, अपनी पूंजी लगा दो पूरी अम्माल से, आखिरी शक्ल अपने जानों को भी लगा दो फी सबीलल्लाह दीन इस्लाम में, सबीलल्लाह आते दीन इस्लाम अल्लाह के राह में। उर्दू महावरे में अपने बदन में मौजूद आखिरी खतरे खून के बाकी रहने तक भी जद्दोजहद कर दो, ऐसा करोगे, ऐसा देखना चाहते हैं, ये कैफियत पैदा होना है, ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये सबसे अच्छी और बेहतर तुम्हारे फायदे में है, जिसके ज़ाहरी अंजाम बुरे दिख रहे। कुरान ने सूरह बकरा में बता दिया पहले उसकी वजाहत कई तरीके से, असान तकरहू शैअन वहुवा खैरुल लकुम, बहुत से आकाम इत्तेबा करने में तुमको कैसे लगते हैं, बड़े नापसंदीदा, नागवार, तकलीफ दे, मुसीबत वाले दिखते हैं, जो तुम समझ रहे हो इस किस्म के हुआ खैरुल लकुम, वो चीज़ तुम्हारे लिए सबसे बेहतर है, इनकुन तुम तालमुन, अगर वाकई तुम हकीकत को जानते हो। अब इसी से अब कई चीज़ें जो पैदा हुई, इत्तेबा करके आगे बढ़ने वाले, टालम टोल करने वाले, इन दोनों के अंजाम से मुतल्लक अगली आयतों से कई आयतों तक वो तफसील आएगी। सुभानअल्लाह।